गाली करेगा। सब कुछ आपके भीतर है, आप एक डायमंड हो, बस आपको क्या करना है, उसको घिसना है। जो घिसता है वो चमक जाता है। प्रार्थना सबके लिए एक ही समान होता है, किसी के लिए कम, किसी के लिए ज्यादा, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये आपका, आप कैसे उसको रिसीव करते हो, आप कैसे ग्रहण करते हो। बीमारी जाती रहती थी। हालेलुया। कि जब पतरस आए, वहां पे कौन था? वहां पे कौन था? यहाँ पे कौन है? कैसे परमेश्वर कैसे कार्य कर लेते हैं? अनोखे काम बीमारी के द्वारा, आमोचे के द्वारा। हालेलुया। और परमेश्वर का वचन कहता है कि यहाँ पे लोग क्या करते थे? सड़कों से लोगों को उठा के लैंड में निकाल दिया करते थे। और जब पतरस आया करते थे, पतरस कौन? वही मसीह का चेला है। पतरस जब आया करते थे, परमेश्वर का वचन में लिखा हुआ है कि जैसे पतरस की परछाई उन बीमारों पर पड़ता था, वो बीमार क्या हो जाते थे। हालेलुया। अब देखो यहाँ पे परमेश्वर का वचन क्या कहते हैं? सरकार यहाँ पे 15 आयत में लिखा हुआ है कि यहाँ तक कि लोग बीमारों को सड़कों पर लाकर कांटों और पटोले पर लिटा दिया करते थे। तब पतरस आया और जब पतरस आया तो उसकी छाया भी उनमें से किसी पर पड़ जाती थी, छाया पड़ जाना। और यरूशलेम के सब आसपास के नगरों से भी बहुत लोग बीमारों और अशुद्ध आत्माओं को सताए हुए लाकर इकट्ठा होते थे और सब अच्छे कर दिए जाते। हालेलुया। क्या होते थे वो? सब अच्छे कर दिए जाते थे। लोग क्या करते थे? आज जो आप यहाँ पे आए हो, आपको भी किसी ने बताया, आपको भी किसी ने बताया,
मम्मी ने विश्वास किया, उनकी लड़की ने विश्वास किया, परमेश्वर उसकी मां के जीवन में कार्य किया। इसलिए परमेश्वर का वचन कहता है विश्वास को तेरे घराना उद्धार आएगा। और जब वहां पे विश्वास के साथ लोगों को लाते थे और जब वहां पे पतरस जब चलता था उसकी परछाई लोगों में पड़ते थे, वो क्या हो जाते थे? आपका विश्वास ऐसा है, उस हाथ का इंतजार नहीं करना है आपको, उस हैंड का इंतजार नहीं करना है, आपको क्या करना है? विश्वास करना है। जैसे आप विश्वास करोगे क्या हो जाओगे आप? चंगे हो जाओगे। तो वहां पे देखिए सब अपोलोस के रूमाल से चंगे हो रहे थे, अंगूठे से चंगे हो रहे थे। यहाँ पे हम देखते हैं पतरस की परछाई से चंगे थे। आज तो आपके लिए लाइव रूबरू सामने प्रार्थना चल रही है। आपको विश्वास है कि आज आप चंगे होने जाने वाले हो? हालेलुया, हालेलुया। चंगाई एक चीज बताऊं आपको, चंगाई आपके जीवन में खुद है, आपको उसको निखारना है। जिस प्रकार अगर मेरे साथ आप लूका की किताब निकालो, जी मेरे साथ आप लूका की किताब निकालो और लूका की किताब 8 अध्याय, लूका की किताब 8 अध्याय और 43 और 46 से पढ़ेंगे हम यहाँ पे। जिस प्रकार परमेश्वर का वचन पे लिखा हुआ है 43 में एक स्त्री ने जिसको 12 वर्ष से लहू बहने का रोग था और जो अपनी सारी जीविका वेदों के पीछे व्यर्थ कर चुकी थी, तो भी किसी के हाथ से चंगी ना हो सकी थी। हालेलुया। ये स्त्री यहाँ पे क्या, एक स्त्री 12 साल से फंसा, आपने गवाही सुना, मुंह से खून निकलता था। कितने साल से? 25 साल से। और ये स्त्री के शरीर से भी क्या निकल रहा? खून निकल रहा। कितने साल से? और वो इस मुझसे ने कहा तुम मुझसे विश्वास करें, मुझसे भी बड़े बड़े, वो मुझसे भी बड़े बड़े। इस मसीह में 12 साल का और यहाँ पे नहीं देख रहे हो 25 साल के। हालेलुया। परमेश्वर का वचन में लिखा है जिस प्रकार वो स्त्री अपना जितना भी उनके पास धन दौलत जितने भी पैसे थे सब कुछ क्या किया उसने? खर्चा कर दिया, वेदों के पीछे लगा दिया, वो जाओ के पीछे लगा दिया होगा। जिसने उसको जहाँ बोला होगा वो वहीं पे जाके आगे चुकाने के लिए आपने नहीं होगी। लेकिन वचन में लिखा हुआ है किसी के हाथ से वो चंगे। हालेलुया। लेकिन वो स्त्री थक चुकी थी, घर वाले थक चुके थे, अंदर कुछ नहीं हो सकता है। मैंने देखिए बहुत सारे पैसे लगा दिए, घर लगा दिए, दौलत लगा दिए, हर चीज लगा दिया, सब कुछ मैंने तेरे पीछे बर्बाद कर दिया, अब मैं तुझे कुछ नहीं करा सकता। वो स्त्री को छोड़ के घर में पड़ी हुई थी वो, लेकिन मन ही मन इसकी चर्चा सुनी थी। वो मन ही मन क्या करने लगी उसने? विश्वास करने लगे और कहने लगे काश यीशु मसीह यहाँ पे आ जाए और जब मैं वहाँ पे पहुँचूं तो उसके आंचल को छोड़ूंगी, मैं क्या हो जाऊंगी? और क्या होगी वो? हालेलुया। तुम्हें कह रहा, आप सोच के देखो, पैसा धन दौलत हर चीज उसने खर्चा किया, सबके पास किया, डॉक्टरों के पास किया, फिर वो चंगाई नहीं पाई। लेकिन जैसे उसने विश्वास किया तुरंत उसने चंगाई पाई। हालेलुया। आपको क्या करना है? विश्वास करना है। वो खाट पे पड़ी हुई थी, सोते समय, जागते समय, दिन में रात में सोती थी, यीशु मसीह आ जाए, मैं उसके कपड़ों को वस्त्र को छू लूंगी, मैं क्या हो जाऊंगी? चंगी हो जाऊंगी। वो जितना वो अंगीकार करते थे, जितना वो बोलते थे अपने मुंह से, एक समय ऐसा आया कि उस गांव में यीशु मसीह आ गए। जैसे इस स्त्री को पता चला कि यीशु मसीह इस गांव में आ गए, उसने सब कुछ छोड़ छाड़ के, अपनी बीमारियों को भूल के, अपने दुखों को भूल के, अपने कष्टों को भूल के, अपने दर्द को भूल के वो अपनी खाट से उठी और यीशु मसीह को ढूंढते हुए यीशु मसीह के पीछे जाने लगी। कहाँ है यीशु मसीह? आपका विश्वास भी आपके जीवन में चंगाई लाएगा। मैं क्यों कहता हूँ आपका विश्वास आपके जीवन में चंगाई लाएगा? जब देखो वो डॉक्टर के पास जाते, 4 लोग उसे उठा के लेके जा रहे थे, 4 लोग उसे उठा के लेके जा रहे थे, लेकिन जब यीशु मसीह के पीछे चलने के लिए आए तो कोई भी उसके पीछे नहीं था। खुद वो गिरते बजटते ठोकर खाते हुए दर्द को सहते हुए वो विश्वास के साथ यीशु मसीह के पास गए, उस भीड़ में गए और वचन में लिखा हुआ यहाँ पे 44 में कि पीछे से आकर उसके वस्त्र के आंचल को छुआ और तुरंत उसका लहू बहना क्या हो गया?
बीमारी क्या होता है कि आपके अभी से क्या होता है कि आपकी प्रॉब्लम क्या होता है कि आपकी नंगाई क्या होता है कि आपकी लाचारी क्या होता है कि इसके नाम से और इसके नाम से इस बात से और वहां पे गए और इस मसीह के आंचल को जो पहले के वक्त हुआ करते इससे लड़कियों की चुन्नी होती, चुन्नी में से धागा निकलती है। लोग ऐसे धागा निकले होते थे और लोग इसलिए लोग जाके वस्त्र के आंचल को, ये नहीं लिखा हुआ है कि वस्त्र के आंचल को छूते थे और उससे छूते क्या हुआ? अब मुझे बताओ सामर्थ किसमें था? कपड़े में, यीशु मसीह में या सामने में? हाँ, विश्वास में। क्यों मैं इस बात को बता रहा हूँ? अगर उसके नीचे पढ़ो तो यहाँ पे लिखा हुआ जब उसका लहू बहना बंद हो गया तो यीशु मसीह अपने आप में जान गया। यहाँ पे लिखा हुआ है इस पर यीशु ने कहा, इस पर यीशु ने कहा कि मुझे किसी ने छुआ, मुझे किसी ने। अब चेले कहते हैं प्रभु फिर तो तुझ पे गिर रहा है तो छूने की बात कर रहा है। नहीं, मुझे किसी ने तो छुआ, लेकिन सबका गिरना अलग था, उसका छूना अलग था। चेले कंफ्यूज हो गए, क्या बोलूं मैं? बोलो प्रभु सब ठीक है, मुझे नहीं पता किसने छुआ, मुझे नहीं पता। अब वही मैंने आपसे पूछा था कि सामर्थ्य किसमें? यीशु मसीह में, यीशु मसीह के कपड़े में या फिर? हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। आज लोग क्या कर, आप देखो विश्वास आपके अंदर होगा, चमत्कार आपको ढूंढता हुआ है। आपको कहीं भागने का, बाबा के पास आने की जरूरत नहीं है। अगर एक मसीह बाबा के पास चले जाए, बोले बाबा जी मेरा कपड़ा देखो, मेरा हाथ देख ले, मैं घड़ी से देख के बताओ, वो बाबा बोलेगा भाई मैं तो वो इंसान हूँ जो अंधेरे में तीर मारता हूँ, मैं तेरा भविष्य बता कर अपना भविष्य खराब नहीं करना चाहिए, वो कभी भी नहीं बताएगा। एक मसीह व्यक्ति का अन्य जाते चलेगा, वो बता देगा, लेकिन जैसे उसको पता चलेगा, वो जैसे उसको देखने के बाद पता चल जाता है कि भाई ये यीशु मसीह वाला ही। बोले मैं तुमको दूसरे को बताने वाला, मैं तुझे क्या बताऊंगा? मुझे माफ कर, इस जगह को छोड़ कर अपने घर जा। हालेलुया। परमेश्वर ने आपके अंदर वो डायमंड रखा है, आपको एक रूप को दिखा हो जो कोयले के अंदर पाया जाता है। बस क्या करना है उसको? निकालना है, उस डायमंड को घिसना है, जितना आप दूसरों को दिखा नहीं पाओगे। तो इसलिए अब चुकी थी, पर इसके सब कुछ लुटा दिया, बर्बाद कर दिया। लास्ट में यीशु मसीह याद आया, फिर भी यीशु मसीह ने कहा लुटाने के लिए अभी भी बाहर फैलाए, मैं तुझे ना तो छोड़ा हूँ आना तो कभी मैं तुझे हम कैसे तुझे इस बात को क्या हूँ इसी जो अपना आप anointing और anointing के साथ है विश्वास का होते हैं। यस, आज ब्राह्मणों से उस ब्राह्मण को क्या करना है? रिसीव करना है। और आज मैं छुटकारा लेके चल रहा है, लेके मैं हालेलुया। जिस प्रकार यीशु मसीह का मुझे किसी छुआ, और क्योंकि इसी में कहता है यीशु ने कहा किसी ने मुझे छुआ, क्योंकि मैंने जान लिया कि मुझ में से है बकरियों में बुलाटी मारा था। इसी ने परमेश्वर का वचन यहाँ पे क्या कह रहा है? मत डर, क्योंकि मैंने तुझे क्या किया? छुड़ा लिया, मैंने तुझे नाम लेकर बुलाया, तू मेरा ही। आप किसके हो? कई बार क्या होता है, प्रॉब्लम, परेशानियां, दिक्कतें आ जाती है ना, तो थोड़ा रास्ता भटक जाते हैं। तो जब रास्ता भटक जाते हैं, हम भूल जाते हैं शेर का बच्चा होकर बकरी के साथ हम काम कर है। फिर हम भी उसके समान समझ लेते, तो भी ऐसा मैं भी ऐसा चाहता हूँ भाई है। वो तो वही बात होगी, तो एक सलाह भी देकर बोलते 50 तो भी दे, 50 में भी दो, और दल्ले का है दोनों भाई नहीं है। हालेलुया। संगति सकल देखो और याद करो, हम शेर के, इसलिए आप शेर को छलांग लगाना सिखाना नहीं पड़ता। उसके डीएनए क्या कहते हैं उसको? डीएनए है, उसके नस में होता है, उसके खून में होता है। इसीलिए मसीह के जो लोग होते हैं, मसीह लोग होते हैं, उन्हें शिकार करना सिखाना नहीं पड़ता। कैसे शिकार? वो काशी जो कहते हैं ना रईस से, भाई वो राजा का बेटा, तो राजा का बेटा क्या होगा? राजा का बेटा क्या होगा? है राजा। लेकिन वो खुद की वजह से शेर का बच्चा होता, बकरी होते, बकरी वाला काम कर रहा था, वो खुद की वजह से उसका। इसलिए परमेश्वर क्या कह रहे हैं यहाँ पे? क्या आपको डरने की जरूरत नहीं। परमेश्वर ने क्या क्या आपको छुड़ा दिया है, परमेश्वर आपको नाम लेके बुलाया है। इसी प्रकार यहाँ पे लिखा हुआ है, वो आयत में, जब तू जल में होकर जाए मैं तेरे संग संग रहूंगा।
संग संग का मतलब क्या है? साथ साथ है। साथ साथ का मतलब क्या? कुछ लोग जो लोग ये सोच रहे, जो लोग ये सोचते थे कि परमेश्वर ने मुझे छोड़ दिया, परमेश्वर ने मुझे छोड़ दिया है, लेकिन परमेश्वर का वचन क्या कह रहा है? पर आप ये सोचते परमेश्वर ने मुझे छोड़ दिया, लोगों ने मुझे छोड़ दिया, सब लोगों ने मुझे छोड़ दिया, मेरे साथ कोई भी नहीं है, मैं अकेला हूँ। ये परमेश्वर का वचन कह रहा है, मैं तेरे संग हूँ। हालेलुया, मैं तेरे साथ हूँ। बस क्या करना है? अपने अंदर। इसलिए परमेश्वर का वचन में लिखा हुआ यहाँ पे कि जब तू नदी में होकर चले तब वो तुझे ना डुबो सकेगी, जब तू आग में चले तब तुझे आंच ना लगेगी और उसकी लौ तुझे ना जला सकेगी। हालेलुया, परमेश्वर का वचन कह रहा है, परमेश्वर कह रहा है कि जब आप नदी में चलोगे, नदी क्या करेगा आपको? नदी क्या करेगा आपको? लेकिन क्या होता है? डूब जाता है वो इंसान, डूब जाता है। क्यों डूब जाता है? पतरस भी अच्छा खासा नाव में था, सब लोगों के साथ में था, चेले के साथ में था, मस्ती के साथ चल रहा था, और यीशु मसीह को देखा, उसने चिल्लाया भूत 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 भूत। इंसान देखो पता क्या है, इंसान को जो परमेश्वर है वो भूत दिखाई दे रहा, जो भूत है वो परमेश्वर दिखाई दे रहा। और जब ये चेलों ने चिल्लाया भूत भूत भूत, प्रभु मुझे बचा, किसको पुकारा? कौन आया बचाने के लिए? फिर क्या बोल रहा उसे? वो क्या दुनिया है, पुकारे परमेश्वर के बचा रहा, परमेश्वर नाम दे लो भूत का, करे तो करे क्या है? करे तो करे क्या? पतरस भी कह रहे प्रभु अगर तू ही है तो मुझे पानी पे आने की आज्ञा दे, तब मैं मानूंगा। आजा फिर आजा, तू आजा, मान जा, ऐसे तैसे मान जा। क्या हुआ? पतरस पानी पे चलने लगा। यस प्रभु आपको मजे आ रहे। वो चेले थे पहले बोले थे नहीं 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 जाना, नहीं जाना, डूब जाएगा, पता नहीं कौन है, नहीं है, डूब जाएगा। बोले चल कोई बात नहीं, समझ बोला तो चलूंगा। और जैसे उसने चलने के लिए स्टार्ट किया, क्या किया लोगों ने? चेलों ने क्या किया? गाने बजाए बैठ के, वो पतरस पानी पे चल, पतरस पानी पे चल रहा है। उसी प्रकार परमेश्वर का वचन कहता है कि यहाँ लिखा हुआ जिस प्रकार कि जल में होकर आप चलोगे तो जल भी आपको क्या करेगा? लेकिन कब? जब आप परमेश्वर के वर्ड को फॉलो करोगे। जब तक पतरस परमेश्वर के वर्ड को, यीशु मसीह को फॉलो करता रहा, तब तक वो पानी पे चलता रहा। और चलते चलते क्या हुआ? हवा दिखाई दी, जो दिखने की चीज नहीं होती, जो दिखाई नहीं देती, महसूस होता है, लेकिन पतरस को वो दिखाई नहीं दिया। क्या हुआ? डूबने लगा। डूबने लगा तुरंत पतरस ने बोला प्रभु मुझे बचा। पतरस ने अपना हाथ बढ़ाया, उसे क्या किया? हालेलुया, इसलिए परमेश्वर का वचन कह रहा है जब आप वर्ड को फॉलो करोगे, जब आप परमेश्वर के वचन को फॉलो करोगे क्या होगा? एक अमेरिका की कहानी बताऊं मैं आपको। 3 व्यक्ति था, पतरस की स्टोरी पढ़ के गया था, वो उसने वो वही मत्ती के पुस्तक पढ़ रहा था, और जब वो तीनों व्यक्ति ने देखा अरे यीशु मसीह ने आज चेले जो है यीशु मसीह के चेले, पतरस पानी पे चला था, आज मैं भी नदी के पास आ गया, मैं पतरस का पत्रिका पढ़ के आया हूं, मैं है पतरस जब चल सकता था मैं क्यों नहीं चल सकता? परमेश्वर का वचन में लिखा हुआ धन्य वे लोग जो मुझे बिना देखे मुझ पे विश्वास किए। मैंने तो देखा नहीं, मैं चलूंगा है। और वो क्या किया? नाव में चले गए, बीच में नाव में थे पहले, बीच में चले गए, और बीच में चले गया, उस कहानी को स्टोरी को याद किया, पतरस चला था मैं भी चलूंगा, और उसने क्या किया? चलने के लिए स्टार्ट किया। और जैसे ही उसने चलने के लिए स्टार्ट किया क्या हुआ? क्या हुआ? वो तीनों का तीनों क्या हुआ? डूब गए। तीनों का तीनों डूब गया। वो बोलता है प्रभु तो पतरस तो चला, मैं तो डूब गया। लेकिन वो ये भूल गया शायद कि पतरस को बोला था यीशु मसीह आजा पानी पे, तुझे नहीं बोला था आजा पानी पे, तो जबरदस्ती चला गया। हालेलुया, आज लोग क्या करते? यही करते। आज लोग क्या करते? यही करते। आज लोग वर्ड फॉलो करते हैं। जब आप वर्ड फॉलो करोगे, परमेश्वर आपके जीवन में कार्य करेगा। अपना ताकत, अपनी बुद्धि, अपने शरीर, अपने बल लगाओगे, उन 3 व्यक्ति की तरह आप भी डूब जाओगे। फिर पतरस की तरह आप पुकारोगे प्रभु मुझे बचा। परमेश्वर इतना दयालु परमेश्वर फिर भी आपको नहीं छोड़ेगा, फिर भी क्या करेगा? बचाएगा। इसका मतलब ये नहीं है परमेश्वर ने जो आपको बुद्धि दिया उसका दुरुपयोग करो। हालेलुया। इसीलिए परमेश्वर का वचन कह रहा है उनके लिए जो लोग ये सोचते हैं कि आपके साथ परमेश्वर नहीं है, आपके साथ परमेश्वर नहीं है, परमेश्वर कहता है मैं तेरे संग हूं, मैं तेरे साथ हूं। कि तू क्यों दुनिया की चिंताओं में,
दुनिया की जालों में पड़ा हुआ है, तू निकल रहा, आजा मेरे बेटे, वापस तू आजा, घर लौट आजा। परमेश्वर क्या करना आज तो उनके लिए जो खुद के वजह से अपने लाइफ में संघर्ष कर रहे, खुद के वजह से अपने ब्लेसिंग को खो रहे, परमेश्वर चाहता है आप वहां से निकलो। परमेश्वर का वचन कहता है उन सारी चीजों को छोड़ो, पुरानी बातों को छोड़ो। हालेलुया, हालेलुया। ऐसा व्यवस्था की प्रेरणा किताब निकाले और उसका 31 अध्याय, व्यवस्था विवरण और उसका 31 अध्याय, परमेश्वर का वचन यहाँ पे लिखा हुआ 6 आयत में कहता है, तू हियावंत और दृढ़ हो, उससे ना डर और ना भयभीत हो, क्योंकि तेरे संग चलने वाला तेरा परमेश्वर यहोवा है, वो तुझको धोखा ना देगा और ना छोड़ेगा। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। परमेश्वर का वचन कहता है आपको क्या करना है, अपनी हिम्मत को बांधना है। आप दृढ़ हो जाओ, खड़े हो जाओ, हिम्मत को बांधो, डरो मत, भयभीत मत हो, क्योंकि आपके संग चलने वाला परमेश्वर यहोवा आपका साथ है। और वो परमेश्वर कहते हैं आपको कि मैं तुझे धोखा नहीं दूंगा। एक पत्नी एक पति को धोखा दे सकता है, एक पति एक पत्नी को धोखा दे सकते, एक माँ बाप अपने बच्चों को धोखा दे सकते, या बच्चे माँ बाप को धोखा दे सकते, संसार के लोग आपको धोखा दे सकता है, लेकिन परमेश्वर का वचन कहता है कि वो आपको धोखा नहीं देगा। एक स्त्री की कहानी मुझे पवित्र आत्मा इस वक्त याद दिला रहा है, जब उसका बच्चा नहीं था, वो परमेश्वर के दास के पास गई और परमेश्वर के दास ने उसे ब्लेस किया बच्चे से। उस स्त्री ने एक ही बात बोला, तू मुझे धोखा मत देना, जो तू कह रहा है वही हो, धोखा नहीं देना। और जब वो बच्चा हुआ, परमेश्वर की वो तारीफ करने लगी, और जब उसका बेटा मर गया, वो आगे कहने लगा मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा, नहीं छोड़ूंगी। क्यों? क्योंकि मैंने तुझे पहले ही बोला था मुझे धोखा नहीं दे। अगर तुझे बच्चा ही नहीं देना था या मारना ही था तो दिया क्यों? लेकिन परमेश्वर ने क्या किया, उस मुद्दों में भी क्या किया, जान डाला। इसलिए परमेश्वर आज आपको कह रहा है, परमेश्वर आपको कभी भी धोखा नहीं देगा, परमेश्वर कभी भी आपको नहीं छोड़ेगा। बस आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, विश्वास करना है, दृढ़ हो जाओ। दृढ़ होने का मतलब क्या है, खड़े हो जाओ, भयभीत ना हो, डरो मत, हियाव बांधो, तेरा मन कच्चा ना हो, गलत चीजों को देख के, इधर-उधर देख के आप डगमगाओ नहीं, बस बढ़ते जाओ, परमेश्वर आपके संग। आज वचन में लिखा हुआ यहाँ पे चित्रकार, और तेरे आगे आगे चलने वाला यहोवा है, वो तेरे संग रहेगा और ना तुझे धोखा देगा और ना छोड़ेगा, इसलिए मत डर और तेरा मन कच्चा। जब इस वचन को रात में तैयारी कर सकता है, परमेश्वर का वचन, परमेश्वर ने बोला कि इनसे बोल के आज के जितने ही प्रीचिंग होगा सबके लिए प्रॉफिटेबल वर्ड होगा। परमेश्वर हर एक व्यक्ति से बातें करेगा, उनको रिसीव करना है। और जो ये सोचते कि मुझे छोड़ दिया, कोई भी नहीं, जो अंदर अंदर रोते, लोगों को दिखाते नहीं है, अपने आप को शो नहीं करते उसके सामने, लेकिन आत्मा उसके अंदर क्या है, व्याकुल है, रोते, वो भूल के जिंदगी जीते। परमेश्वर आज उनसे बातें कर रहा है, आजा उन राहों को छोड़कर तू आजा मेरे पास, वापस तू मेरे पास आता और अपने भय ना खा और अपने हिम्मत को बांध और नहीं हो जा। इसलिए परमेश्वर वचन कह रहे हैं यहाँ पे कि तेरा मन कच्चा ना हो। कई बार परमेश्वर का वचन कह रहे हैं यहाँ पे कि लोगों का मन क्या हो रहा है, क्या हो जाता है, कच्चा हो जाता है। विश्वास में चलते चलते पतरस की तरह चलते चलते उसको आंधी हो तो पाँव दिखने लगता है। विश्वास में चलते शैतान उनके मन में कुछ ऐसी बातें डालने की कोशिश करता है, तो उसमें फंस के अपने विश्वास को क्या करता है, खो देता है। लेकिन परमेश्वर का वचन में लिखा हुआ है, परमेश्वर का वचन कहता है तू अपने विश्वास की और आत्मा की क्या कर, धरोहर और रखवाली कर। आपका ये कर्तव्य है, आपका ये फर्ज है कि आपके विश्वास और आपके आत्मा की धरोहर और रखवाली करना है। जब आप धरोहर और रखवाली करोगे, परमेश्वर आपके मन को कच्चा होने नहीं देगा, परमेश्वर आपको भयभीत होने नहीं देगा, परमेश्वर आपको शैतान को डराएगा, लेकिन परमेश्वर आपको डराने के लिए शैतान को आपके सामने से क्या करेगा, हालेलुया। आपको क्या करना है, अपने मन को कच्चा नहीं करना है, अपने मन को कच्चा नहीं करना है। आप मेरे साथ लूका की किताब निकालो, उसके 24 अध्याय, यस लूका की किताब, जिसका मन कच्चा है, जो भयभीत होते हैं, जो डरते हैं, जो रोते हैं, जो घूमते हैं, परमेश्वर आज उससे बोल रहा है। परमेश्वर की आवाज ये, परमेश्वर चाहता है कि आप उत्साहित हो,
क्यों मैं इस बात को बता रहा हूँ? परमेश्वर का आत्मा बता रहा है कि आप इमोशनल रोके या इमोशनल होकर परमेश्वर को प्रसन्न नहीं कर सकते हो, चाहे कितना भी रो लो, कितना भी कुछ कर लो, लेकिन आप इमोशनल परमेश्वर को प्रसन्न नहीं कर सकते हो। जिस प्रकार हन्ना है, हन्ना को क्या करती थी, वो इमोशनल होती थी, रोती थी, और रोते रोते परमेश्वर के पास आके हमेशा वही सिस्टम, वही तरीके, रो के वो सोचते मैं परमेश्वर को प्रसन्न कर दूंगा। रो के परमेश्वर कभी प्रसन्न नहीं होता है, वो इमोशनली कभी परमेश्वर प्रसन्न नहीं होता है। आपके जीवन में ये रोटी परमेश्वर के वचन कहता है यहाँ पे लूका की किताब 24 अध्याय और 24 अध्याय का 36 वचन यहाँ लिखा हुआ है, ओके, ये बातें कह ही रहे थे कि वो आप ही उनके बीच में आ खड़ा हुआ और उसने कहा तुम्हें शांति मिले, तुम्हें शांति मिले। आज जो लोग शांति मिले, आज उनका मन व्याकुल है, जो अपने आप में अशांत महसूस कर रहे, परमेश्वर का बड़ी आपके लिए परमेश्वर ने कहा कि आज मैं सबसे प्रॉफिटिकली बात करूंगा, मैं सबको मैं वचन से बातें करूंगा, सबसे मैं वचन से बातें करूंगा, एक वचन से बातें करूंगा। इस प्रकार आप अपने जीवन में अशांति महसूस कर रहे हो या आपको लगता है कि सबने आपको छोड़ दिया, कोई भी नहीं है, इन्हें परमेश्वर भी आपको छोड़ दिया, आपके जीवन में शांति नहीं है, अशांति है, लेकिन परमेश्वर का वचन कहता है, परमेश्वर का वचन कहता है उसके बीच में आके कहा तुम्हें शांति मिलेगी। आज लोग शांति को पाने के लिए पता नहीं कहां जाते हैं, क्या करते हैं, फिर भी उसे शांति नहीं मिलता। सच्चा शांति यीशु मसीह के सिवा कोई भी। हालेलुया, हालेलुया। क्या करना है आपको? क्या करना है आपको? वचन पे विश्वास करना। यस, परमेश्वर ने आज मुझसे बातें की, मैं विश्वास करता हूँ, आज मुझसे बातें की, मैं विश्वास करता हूँ, विश्वास करो परमेश्वर अपने जीवन में कार्य करे। एक वचन मेरे सामने निकालिए आप, यूहन्ना की किताब और उसका 14 अध्याय उसका 27 वचन। यूहन्ना की किताब 14 अध्याय और उसका 17 वचन, सॉरी 27 वचन। इस प्रकार यहाँ पे लिखा हुआ है, मैं तुम्हें शांति दिए जाता हूँ, अपनी शांति तुम्हें देता हूँ, जैसे संसार देता है, मैं तुम्हें नहीं देता। तुम्हारा मन व्याकुल ना हो और ना डरे। हालेलुया। परमेश्वर क्या कह रहा है कि परमेश्वर आपको अपनी शांति दे रहा है। कब आपको अपनी शांति महसूस होगी? जब आप अपने मन की बातों को परमेश्वर के सामने रखोगे, अपने दिल को खोलोगे, अपने हार्ट को खोलोगे और परमेश्वर को पुकारोगे, परमेश्वर को बोलोगे, परमेश्वर सुनेगा और उसके बाद क्या करेगा? आपको क्या करना है? आपको क्या करना है? मन को खोलना है, पुकारना है। लोग आपके बाजू में कौन है? जब आपके ऊपर दुख पड़ता है, आपके बाजू वाला आपको सही करने के लिए नहीं आता है, क्यों चिंता करते बराबर वाले की? क्यों चिंता करते बराबर वाले की? आपके लिए इस समय क्या जरूरी है? आपका छुटकारा। और आपका छुटकारा कौन देगा? आपका छुटकारा कौन देगा? कौन दिला सकता है? केवल प्रभु यीशु मसीह। जब परमेश्वर के पास आए और आने के बाद भी अगर चुप में ठान के बैठे हुए, वो स्त्री क्या करती थी? मने मन 12 साल की स्त्री मने मन क्या सोच रही थी, क्या बोल रही थी वो? अगर यीशु मसीह यहाँ पे आ जाए तो उसके आने की क्या होगी? क्या होगी वो? आप विश्वास करते हो, आपने विश्वास को अपने कर्मों में लाना है और कर्मों में लाके परमेश्वर के जीवन में क्या करेगा? हालेलुया। जब अपने विश्वास को अपने कर्मों में लाके परमेश्वर के जीवन में कार्य करेगा। आइए हर एक व्यक्ति खड़े हो जाए, हर एक व्यक्ति खड़े हो जाए। यस, हर एक व्यक्ति खड़े हो जाए। एक और चीज, ओके, हर एक व्यक्ति खड़े हो जाए। हर एक व्यक्ति अपने आप को तैयार करे। इस समय प्रार्थना लेखन की ओर अब अपने आप को तैयार करें। अपने वचनों को सुना, आपने आराधना को सुना, आपने आराधना किया, आपने वचनों को सुना, आपको अपने जीवन में सारी चीजों को अप्लाई करनी है। वो सारी चीजों को अपने जीवन में अप्लाई करनी है। हर एक व्यक्ति अपने मुंह को खोल के धन्यवाद करे, मुंह को खोल के और दिल सामर्थ्य करके पुकारे और उनसे कहे कि प्रभु मेरे जीवन में क्या कर, कार्य कर। जब आप पुकारोगे परमेश्वर आपके जीवन में कार्य करेगा। मैंने कहा जब आप पुकारोगे परमेश्वर आपके जीवन में कार्य करेगा। क्योंकि परमेश्वर का वचन में लिखा हुआ है कि जितनों ने उसकी ओर देखा वो कभी भी लज्जित नहीं हुए। आप लज्जित होने वाले नहीं हो। मैंने कहा आप लज्जित होने वाले नहीं हो। आपको क्या करना है?
जीवी सामर्थ्य का नहीं हो उकारों से दिलों में स्पेस को खोलना पुकारो पर इससे कब विश्वास से पुकारो जब से पुकारने जब से मिल जाता है